हेलो दोस्तों, मैं टेक्निकल शिव शंकर कुमार बोल रहा हूँ। मेरे पास ये एक 4.1 का होम थिएटर का बोर्ड बनने के लिए आया था। ये देखिए, इसका सारा आईसी जला हुआ था और ये 4558 आईसी भी जला हुआ था। ये J6 असेंबली ट्रांजिस्टर भी ख़राब था और ये डायोड भी ख़राब था, तो मैंने ये बदल दिया है। ये दो 2050 और दो 2030 है और ये 4558 है और ये J6 ट्रांजिस्टर छोटा वाला SMD, इसकी जगह मैंने 8050 ट्रांजिस्टर लगा दिया है। ये NPN ट्रांजिस्टर है जो म्यूट के लिए लगाया जाता है। ये बिल्कुल ओके हो गया है दोस्तों, मैंने चेक कर लिया है इसे लगा के। इसकी साउंड भी आ गई है। ओके दोस्तों।